हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल डॉक्टर आमिर अंसारी में एक बार फिर स्वागत है आपका नई वीडियो के साथ। आइए गाइस, आज हम इस वीडियो में आपको एक बच्चे के बारे में बताएंगे। गाइस, ये बच्चा हमारे क्लिनिक पर आता है। ये मात्र 6 साल का होता है। इसको बहुत ही तेज़ फीवर होता है। फिर क्लिनिक का कंपाउंडर इसका फ़ीवर चेक करता है। फ़ीवर चेक करने के बाद मैं इसकी अच्छे से हिस्ट्री लिखता हूँ, इसको क्या क्या दिक्कत होती है। इससे खांसी जुकाम सर दर्द भी होता है। और फिर इसको अच्छे से चेक करने के बाद मैं स्टेथोस्कोप से इसके बैक साइड से कंसेशन चेक करता हूँ। कंसेशन चेक करने से पता लगता है कि इसको अच्छे से जो है फेफड़ों में इन्फेक्शन हुआ हल्का सा इन्फेक्शन होता है, जिस वजह से इसका खांसी जुकाम नहीं जाता है। गाइस, हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी? ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट शेयर आप बताएं वीडियो आपको कैसी